करती हूँ फ्रेंड्स हमारे चैनल में आप सभी का। तो फ्रेंड्स अभी हम कुछ बनाने जा रहे हैं अपने लिए, तो आप सभी के साथ भी शेयर करेंगी अपने लिए क्या बना रहे हैं। जैसे कि आजकल मेरी तबीयत बराबर नहीं चल रही है, तो ऐसा होता है ना कि कुछ भी दर्द हो रहा है तो ऐसा होता है ना कि कड़क सी चाय पी लें। तो वही चाय की रेसिपी हम आप सभी के लिए लेके आए हैं। बहुत ही स्पेशल सी चाय बनाएंगे फ्रेंड्स। कितना भी आपको नींद आ रहा है, कितना भी थकान है, दर्द है ना, सब गायब हो जाएगा इस कड़क चाय। बस एक कप चाय पियो, सारे दर्द भगाओ। तो चलिए देख लेते हैं कड़क चाय कैसे बनाते हैं। आप लोगों ने देखा, इसको हम तोड़ लिए हैं, अभी पौधे में से निकाल लिए हैं। 3 फूल था और ये ना थोड़ा सा मैं धो लूँगी, क्योंकि ना कल ही मैं पौधों पे ना दवा का छिड़काव की थी, क्योंकि कुछ हमें कीड़े दिखे थे पौधे में। और ये गुड़हल का फूल होता है ना, उसमें ज़्यादा लगता है, उसकी वजह से ये सारे पौधे बगल में रहते हैं ना, तो इसमें भी आ जाते हैं। तो दवा का छिड़काव किए थे। अभी हम ये अच्छी से ना धो लेते हैं, पहले से धो लिए हैं। चलिए चाय बना लेते हैं। डालेंगे यहाँ पे 1/2 कप पानी। अदरक डालेंगे यहाँ पे। अभी अदरक और पानी खूब अच्छे से उबल गया है। यहाँ पे 2 चम्मच चाय पत्ती हम डाल देंगे, छोटा सा दालचीनी का। और ये है ना 4-5 इलायची, फ्रेश इलायची कूट के डालेंगे यहाँ पे। अभी इसे डाल देंगे। अभी हम यहाँ पे डालेंगे 1/4 चम्मच सौंफ। और आप यही सोचेंगे ना, चाय में सौंफ कौन डालता है, तो यकीन मानिए कितने भी 5 स्टार होटल में अगर आप जाते हैं ना, तो सौंफ की खुशबू आपको जरूर से चाय में मिलेगी। 1 चम्मच फूल डाल देंगे। 1 कप भर के दूध, 1 चम्मच शक्कर। आपको जितना मीठा पसंद है आप उतना डालें, हमें मीठा पसंद नहीं है तो हम बहुत हल्की चाय पीते हैं। अभी इसे उबलने देते हैं। अभी ये गुलाब की पंखुड़ियाँ हम डाल देंगे इसमें। यकीन मानिए बहुत ही अच्छी चाय बनती है। कितना भी थकान, कितना भी सर दर्द हो, तकलीफ हो, ये सब ना ठीक करता है। यहाँ पे 3 गुलाब का फूल हम लिए हैं। अब ये खास चीज़, अब ये देखिए, ये मिट्टी का दिया है और ये साफ दिया है, ये जला हुआ दिया नहीं है। तो अभी हम इसमें ये डाल देंगे और इसको अच्छे से बस पकाते हैं हम। अभी यहाँ पे चाय हमारी बहुत अच्छे से पक गई है। चलिए अब इसे छान लेते हैं। पता है अभी यहाँ पे ठंडी ना आज बहुत ज़्यादा थी। मौसम ना बहुत ज़्यादा चेंज हो रहा है, तो इस बदलते मौसम में ना सबकी तबीयत बहुत ख़राब हो रही है। कभी ठंडी बहुत ज़्यादा रहेगी, कभी ठंडी बिल्कुल नहीं रहेगी। आज सारी रात ठंडी थी और सुबह उठने के बाद पूछिए मत। तो यह देखिए चाय बनके तैयार है। तो चलिए पीते हैं चाय। ये लोग सिर्फ 1/2 कप लेंगे बोल रहे हैं, हम 1 कप भर के पी लेते हैं। तीनों के लिए नहीं था, मतलब दोनों भाई बहन के लिए था, आपके लिए नहीं था ना। हाँ तो आप यकीन मानिए ये चाय ना एकदम से तरोताज़ा कर देगा। आप लोग भी बनाइए एक बार। तो चलिए हम यहीं पे करते हैं एंड। मिलते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक